अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह जी। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। ये कस्टमर का फ़िल्टर आया है, इसको हमने रिफ़्रेश करना है और रिफर्बिश करना है और इसकी हालत अभी आपको दिखा रहे हैं और जब हम इसको कंप्लीट करके आपके सामने लाएंगे तो वो ये बिल्कुल एंटायरली चेंज हो चुका होगा, फ्रेश और नई लुक में होगा। और ये सामान है जो हम इसमें इंस्टॉल करेंगे, जिसमें ओरिंग है, मॉड्यूल है, आउटलेट है। इसका ये कॉर्ड्स भी डैमेज हो चुकी थी, वो हम चेंज कर रहे हैं। पीपीएफ फ़िल्टर और कार्बन फ़िल्टर और एसएस की प्लेट हमने फिक्स कर दी है जी। न्यू ओरिंग डाल के हमने पीपीएफ डाल के अब हम इसमें मॉड्यूल और लैंप ऑलरेडी कस्टमर का ही है, इसको हम लगाएंगे। डबल टेप की मदद से मॉड्यूल फिक्स होगा। हम इसमें आउटलेट फिक्स करेंगे। अभी मुकम्मल हो चुका है।